Again, this is, first of all, these are very unusual times, unprecedented, not only in the world of cricket, in all our lives. Ismit, the important thing is to be sensible, follow government guidelines, take and really understand what is meant by social distancing and do it. But that doesn't mean you don't lead a fairly normal life. You can do, we're all finding out. And ye hame pata chalega iske baad ke dusre tarike bhi hote hain cheeze karne ke liye and achieve the same results. Personally, fortunately, mere paas jahan main rehta hu ek gym hai, which is not used by many people, so I can use that. So I use it 3 or 4 times a week. I'm working probably harder. Certainly, jo meri productive output hai ghar par baithe hue without the people coming into my office all the time, mashallah, bahut behtar hai. So there are some pluses, but nahi, obviously, ye ek time hai hum sab ke liye ki hum reflect kare aur hum ye soche ki kya priorities hain zindagi mein, kaam mein, aur kya hamare focus hone chahiye. Aur yehi hum logon ne kiya hai with the PCB. We've been putting a lot of energies on strategic planning, but usse zyada is contingencies. Hame nahi pata ki ye kab khatam hoga, kaise khatam hoga, iska impact kya hoga. Not only ye ek hum log ek bubble mein nahi reh rahe, this is a global issue. Iske economic repercussions sari duniya mein honge. So ये समझना कि इसका क्या इम्पैक्ट होगा क्रिकेट को एज अ होल और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को, ये बहुत जरूरी है हमारे लिए. सो हम डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स, डिफरेंट परम्यूटेशंस, डिफरेंट रिस्क फैक्टर्स को लेके आगे बढ़ रहे हैं. फ्रॉम द एक्सट्रीम कि अगर एक साल क्रिकेट नहीं हो कोई इंटरनेशनल क्रिकेट, उसका क्या इम्पैक्ट है हम पर, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पर, हमारे क्रिकेट अवाम पर. On the other hand, ये भी हम हमारी उम्मीद है कि शायद by the end of this year ये clear हो जाएगा और life will resume. So ये range of हम देख रहे हैं, medium to short term and a longer term. But obviously ये plans हैं, they are tweaked, they are adjusted to the circumstances. So इसको नजर में रखते हुए इस पर काम काफी हो रहा है. ये मैंने हमेशा किया है कि लोग यूनिवर्सिटीज में यंग एकेडमिक्स को समझाना कि क्रिकेट इज मोर देन अ गेम. क्रिकेट इज अ वे ऑफ लाइफ, क्रिकेट इज अ बिजनेस, स्पेशली एट द नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल्स. यू आर इन द बिजनेस ऑफ क्रिकेट. व्हाट इज द बिजनेस ऑफ क्रिकेट? यू आर इन द एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीज, यू आर इन अ बिजनेस वेयर यू enable youth to perform, show its their ability to compete at the highest level. So iske bade facets hain cricket ke, and of course there is the business of cricket, the financial aspects, media rights, funding. Iske sath sports medicine aati hai, people to look after themselves, something that we struggled in Pakistan. Hamare paas us kisam ke sport medicine स्पेशलिस्ट नहीं है जो बाकी दुनिया में है. न्यूट्रिशन बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर. सो जब आप क्रिकेट को देखते हैं, इट्स नॉट व्हाट यू सी ऑन द फील्ड, इससे बहुत ज्यादा है. तो वो लोगों को अंडरस्टैंड, जब तक यंगस्टर्स नहीं अंडरस्टैंड करेंगे जो स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन में जाना चाहते हैं इन द लॉन्ग टर्म, चाहे वो क्रिकेट हो या कुछ और, दे विल दे नीड टू बी अंडरस्टैंड कि इसका इट्स अ वेरी ब्रॉड शीट, उसमें फिर स्पेशलिटीज आएंगी. मगर ये लोग, मुझे साल में कोई 10-12 दरख्वास्त आते हैं लोगों के कि जी हम पीसीबी को हेल्प करना चाहते हैं, हम आके काम करना चाहते हैं. When I look at the CVs, none of them have the skills to really deal with sport. Lawyers कर सकते हैं अपना काम, फाइनेंस वाले अपना काम कर सकते हैं, IT वाले अपना कर सकते हैं, बट जो बिजनेस ऑफ रनिंग क्रिकेट इज अ वेरी स्पेशलाइज्ड फंक्शन, और वो स्पोर्ट्स मैनेजमेंट लैकिंग है खासतौर पाकिस्तान में. But इसमें countries like Australia are excellent. New Zealand is now coming there. They are developing sports management. In fact, उन्होंने तो develop की भी हैं. You go to a business school. वहाँ आप सीखते हैं how to run a business.
फिर जो उसका एम्फेसिस और ट्विस्ट होता है टुवर्ड्स स्पोर्ट वो एक फर्क होता है, तो वो भी वो देखते हैं. सो इट्स दीस सॉर्ट ऑफ थिंग्स टॉकिंग टू पीपल. इसके दो फायदे होते हैं, एक तो आई होप आई कैन शेयर सम ऑफ माय एक्सपीरियंस विद द यंगस्टर्स, एंड सेकंडली मुझे फायदा ये होता है कि आई गेट फीडबैक ऑफ कंटेम्प्रेरी थिंकिंग ऑफ द यंगस्टर्स. सो इट्स अ टू वे थिंग, आई गेन एज मच एज आई गिव. Here we are working remotely. Everyone is available, normal office hours, in fact beyond office hours, weekends maybe. And we are using technology, Zoom istemal kar rahe hain, Skype istemal kar rahe hain, dusre platforms kar rahe hain, emails, texts wagera to chalte rehte hain, WhatsApp wagera. So functioning normally. The only difference is ke jo face to face meetings hoti thi wo itni aasan nahi hain. To gather more than a certain number of people, but with the recent things like Zoom wagera, even that is becoming more easy to do. So business as usual. Maine shuru mein kaha tha ki probably jo hum logon ki efficiency or output hai, that's probably increased because there are less diversions. Isme obviously jo there are some areas jahan face to face contact bada zaruri hai, jo sabse bada challenge hai wo hamare players ke liye hai. The players wo apne ghar baithe hue hain, lockdown mein hain, unke liye physical activity, unke liye to practice challenge sirf Pakistan ke liye nahi, all over the world. इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल जो गवर्नमेंट गाइडलाइंस है उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते. ये इशू इज नॉट ओनली अबाउट पीसीबी, इट्स अबाउट पाकिस्तान एंड अबाउट द ग्लोबल फाइट अगेंस्ट द वायरस. इसके लिए वी हैव टू फॉलो, स्ट्रिक्टली फॉलो द गवर्नमेंट गाइडलाइंस. जब एंड आई एम होपिंग कि विद इन द नेक्स्ट टू थ्री वीक्स प्रेशर्स विल डिक्रीज, the rate of the growth of the disease will decrease and diminish. In the board indicators aane shuru hue, we hope ke at least hum log ye kar sakte hain, which most business will do around the world, is ke have people, some working at home, some remotely in some locations, some working in the offices, ke to start getting the engine going again. I don't think you can overnight find ke everyone will turn up at the office. In fact, that would be risky. But I think we'll have to make sure that jahan departments mein capacity hai, some people work from home, baki dastar se kaam karenge, so that the risk of the disease spreading is minimized, even though hum log samjhenge ki ye up we are on top of it. Abhi tak unfortunately Pakistan mein the rate of growth is continuing, kam nahi hua, abhi wo trend nahi aaya hai. बहुत कम मुल्कों में आया है. वी आर बिहाइंड इन द साइकिल, जो स्पेन में हुआ है या इटली में हुआ है या इंग्लैंड में हुआ है. इंग्लैंड में 10,000 लोग हैव डाइड. सो ये दिस इज अ सीरियस मैटर, इसको हम लोग लाइटली नहीं ले सकते. देखिए इसमें जो शॉर्ट टर्म हम थोड़े से अनफॉर्चुनेट हैं in the sense ki jo hamara main cricket season hai, that was coming to an end. Unfortunately PSL ke last four matches interrupt hue. In fact do kuch pehle hue ek empty stadium mein khele gaye. Obviously uske financial implications hain, sirf board par nahi but more importantly jo hamare franchise owners hain un par bhi. They've been impacted by this. They've been fantastic. We all are in the same boat and we are working together. But agar aap is se jo disrupted, we've had to postpone some of our domestic tournaments. So ye short term impact hamare. Agar aap isko medium term le, which I would say up to the end of this year, Pakistan has to go to Ireland, it has to go to Netherlands, it has to tour England. तीन मेजर टूर्स हैं हमारे लिए. इंग्लैंड इज ऑलवेज अ चैलेंज, अ ग्रेट टूर फॉर पाकिस्तान ऑलवेज, वी ऑफन डू वेरी वेल देयर. उसके लिए प्रेपरेशन माइट बिकम एन इशू अगर ये चलता रहा.
And it will also depend to a large degree ke England ka kya halat hain aur Ireland ke kya halat hain. So agar wo series disrupt ho gayi, it will create a lot of ek jo hamare players suffer karenge for lack of cricket, aur dusra jo English board hai aur Irish cricket boards and the Netherlands Dutch cricket board, they will obviously have a huge financial impact too. So uska rescheduling karna, usko future FTPs mein fit in karna will become a big challenge. Hamare liye ye hoga ki abhi Zimbabwe ne aana hai Pakistan towards the end of the year. Agar wo tour disrupt hua, so obviously there will be a financial loss. Similarly, agar hum isko dekhen ke going into January, South Africa series, but jo sabse bada challenge hai for world cricket is ke agar the world, jo World Cup hone laga hai T20 ka Australia mein October November mein, agar wo disrupt ho gaya to uska financial fallout bahut zyada hoga. Distribute karte hain jo members mein wo baantte hain tafseel karte hain. So ya agar wo taqseem nahi kar sake, so isme kai mulk aise hain including Pakistan, we feel the pinch. We are a bit fortunate ke our financial controls are tight. We've been spending what we earn, so us had tak we will probably be for in the short term better off than most countries. Magar if it goes into next year or agar ICC ki distributions nahi aaye, main aapko ye bata sakta hu ke PCB July mein expect kar raha hai ko $7-8 million ICC se, wo shayad nahi aaye. So obviously we have to plan ke agar wo nahi mile hame to ab kis tarah plan karenge. But then going forward January mein ICC ko distribution karta hai, wo bhi similar amounts. So there's a lot of money on the line hamare liye. उसको हम किस तरह मेकअप कर सकते हैं? शॉर्ट ऑफ प्लेइंग क्रिकेट, देयर इज नो अदर वे. हम यू नो यू ओनली मेक मनी व्हेन यू प्ले क्रिकेट. ठीक है, सम पीपल यू नो कुछ कंटेंट लोग पुराना कॉन्ट्रैक्ट आर्काइव कंटेंट को लोग एक्सप्लोर करेंगे, बट उससे वो पैसा नहीं बनता. और ये अनफॉर्चुनेट टाइमिंग इस वजह से भी हमारे लिए खासतौर पर, कि आपने देखा कि PSL का सक्सेस कैसा था, कितने लोग आए देखने के लिए. पीपल आर हंग्री फॉर क्रिकेट इन पाकिस्तान. ये हमने देखा था जब श्रीलंकन टीम आई थी और बांग्लादेश की टीम. सो दोज आर द चैलेंजेस वी आर गोइंग टू फेस अगर पाकिस्तान में अगले साल मार्च तक क्रिकेट नहीं होता इन द मीडियम टर्म. गोइंग फॉरवर्ड टू द एंड ऑफ नेक्स्ट ईयर इज गोइंग टू बी इवन अ बिगर चैलेंज, क्योंकि इंग्लैंड ने आना है. अगर वो नहीं आ सके उसके बाद ऑस्ट्रेलिया ना आने, सो देयर आर लॉट ऑफ थ्रेट्स फॉर पाकिस्तान क्रिकेट. इसको मैनेज करना, इसकी फाइनेंसेस को करना, तो अपने स्टेक होल्डर्स को, जो हमारे मेन स्टेक होल्डर्स हैं, प्लेयर्स हुए, हमारा स्टाफ हुआ, उनकी जॉब्स को प्रोटेक्ट करना, उनकी वेलबींग को प्रोटेक्ट करना. हर एक साल PCB enormous amounts of money spend करते हैं, हर एक former player को pension मिलती है PCB से. So ये सब कुछ हमें protect करना है. तो इसके लिए हमें जो preparation है, जो मैंने अपने finance staff को भी कहा है, prepare for the worst and hope for the best. क्योंकि preparation हमारे control में है, events हमारे control में नहीं है. देखिए, हमारी प्रायोरिटी है इज टू प्रोटेक्ट द प्लेयर्स, प्रोटेक्ट द स्टाफ. सो दैट्स आवर नंबर वन प्रायोरिटी. इनफैक्ट अगर ये दो तीन साल चला, दैट्स अनदर मैटर, वो होगा नहीं इंशाल्लाह. बट वही मैं कह रहा हूँ कि जो मैंने बात की कि तैयारी करें फॉर द वर्स्ट सिचुएशन एंड वी आर होपिंग फॉर द बेस्ट. बट रियलिस्टिकली कोई इसमें इस किस्म की प्लान्स नहीं बनाएंगे जो अटेनेबल नहीं होंगी. But our message and our assurance to our players and our staff is ke hum aapko, jo aap hamare liye sabse badi priority hain, aapko hum protect karenge jis had tak hum kar sakte hain.
ये ऑब्वियसली उसी वक्त क्रिकेट शुरू हो सकेगा दोबारा जब हमें ऑल क्लियर मिलती है, मगर जैसे मिले मुझे उम्मीद है कि 2-3 हफ्ते बाद हम रिज्यूम कर सकेंगे, डिपेंडिंग ऑन द सीजन ऑब्वियसली, कि अब अपना बिजनेस एज यूजुअल, मैच टूर्नामेंट एज यूजुअल। कॉस्ट इम्पैक्ट जरूर है इसका, कुछ हमारे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो अगले साल मार्च अप्रैल में टर्मिनेट हो रहे हैं। इस मौके पर, इस टाइम पर मुझे नहीं समझ आती कि जो हम लोग असेस कर रहे हैं कि कौन स्पॉन्सर्स तैयार होंगे आने के लिए, नॉट नोइंग कि हम क्या दे सकते हैं क्या नहीं दे सकते। सो दीज आर द अनसर्टेनिटीज जो डेफिनेटली सराउंड कर रही हैं, चैलेंजेस हैं, मगर वी हैव टू फाइंड इनोवेटिव वेज, डिफरेंट वेज ऑफ डीलिंग विद थिंग्स। अभी हम लोग फैक्ट्री बात कर रहे हैं कि अगर फॉर एग्जाम्पल हमारा इंग्लिश टूर है जो आ रहा है, अगर उसे हमने ब्रॉडकास्ट करना है और हमें बिकॉज ऑफ द अनसर्टेनिटी इन द ग्लोबल इकोनॉमीज ओवरसीज बायर्स नहीं मिलते, तो शुड बी यूजिंग न्यू प्लेटफॉर्म्स, डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, कि किसी और तरह वो अपने हम लोग सपोर्टर्स को, फैंस को डिलीवर कर सकें और पाकिस्तान क्रिकेट के लिए भी पैसा कमा सकें। देखिए मैंने जैसे पहले कहा, क्रिकेटर्स सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं पाकिस्तान क्रिकेट में, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों, हमारे सेंट्रली कॉन्ट्रैक्टेड भी। और अब हमने मैं सबको ये एश्योरेंस देना चाहता हूँ कि आपके जो इंटरेस्ट है वो हम सेफगार्ड करेंगे जिस हद तक हम कर सकते हैं। इसमें कोई अनयूजुअल कट्स नहीं होंगे। जहां तक एक्चुअल परफॉर्मेंस बेस्ड कॉन्ट्रैक्ट्स चेंज होते हैं वो दैट्स हमारे हाथ में नहीं है, वो जो हमारे सिलेक्टर्स वगैरह वो बताएंगे हमें कि किसको क्या कॉन्ट्रैक्ट मिलना चाहिए। स्टाफ भी हम किसी को रिडंडेंट नहीं करेंगे, नॉर्मल चेंजेस होते रहते हैं और जो होंगे, क्योंकि हम लोग पीसीबी को रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं उस एक्सरसाइज के दरमियान में है। सो इसके अलावा हम लोग जितने भी रिटायर्ड क्रिकेटर्स हैं, इंटरनेशनल क्रिकेटर्स, उनको पेंशन्स मिल रही हैं। डोमेस्टिक जो हमारे खेल रहे हैं मैचेस, उनके भी कॉन्ट्रैक्ट्स में भी कोई तब्दीली नहीं आएगी। इनफैक्ट ये मैं चाहता हूँ कि इन द नेक्स्ट 2-3 ईयर्स एक हमारे एक दो इनिशिएटिव्स अगर कामयाब हो गए हैं, क्रिकेट रिज्यूम्स रादर, कि हमें अपने प्लेयर्स को ज़्यादा देना चाहिए पैसा कंपेयर टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। And I'm talking about the extremes like England, for example. England में हर एक international player का जो central contract है वो तीनों format खेल रहा है, कोई $1 million है, हमारा उससे बहुत ही कम है। So हमें अपने players को उस हद तक तो हम कभी नहीं ला सकेंगे for not in the foreseeable future, मगर we need to make श्योर के हमारे क्रिकेटर्स आर पेड कंपेटिटिवली विद द बेस्ट इन द इंडस्ट्रीज वगैरह। सो ये दे आर एलीट स्पोर्ट्समैन एंड दे डिजर्व टू बी पेड मच मोर देन दे बीइंग पेड नाउ। इसमें टाइम लगेगा, मैं को ओवर आई विल नॉट मेक फॉल्स प्रोमिसेस, बट दिस इज वन ऑफ द प्रायोरिटीज जो हमारी हैं, इज टू मेक पाकिस्तान क्रिकेट स्ट्रॉन्ग, यू हैव टू मेक इट फाइनेंशियली वायबल फॉर पीपल टू कम इन टू द गेम, एंड वी आर वर्किंग टूवर्ड्स दैट। But at this moment, jo hamara main thrust hai is safeguarding the players, safeguarding our staff. Without the staff, the board cannot work. Without the players, we have nothing. So ye hamari do priorities hain. Former cricketers, we have to look after. If anyone is in distress, they know when they contact the PCB, we go out of our way to help them if we can. Humne pichle 2-3 saal mein, khas taur par jahan players ki health issues aaye हैं, they needed special support, वो हम आए हैं, हमने उनको अपनी तरफ से काफी पैसे दिए हैं to support them, so वो और हमेशा करेंगे। so अगर हमने कोई costs cut करने हैं to make sure कि यहाँ disruption नहीं आए, वो करेंगे हम लोग। और इसको हम देखेंगे, efficiencies लानी पड़ेंगी, better ways of doing things देखना पड़ेगा। हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट जो कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट है वो हमारी बायलैटरल सीरीज का मीडिया राइट्स है।
वो एक्सपायर बस तकरीबन हो ही समझ लीजिएगा हो चुका हुआ है. और हमारे पास जो क्रिकेट कंटेंट है अब से लेके 2023 तक, उसमें इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों ने आना है, न्यूजीलैंड ने आना है, साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट भी मैचेस हमको उम्मीद होगी करेंगे. सो अच्छी सीरीज है, मगर आज उसको हम किस तरह मार्केट करें, किस तरह हम उसको मोनेटाइज करें, ये एक चैलेंज है आज. तो और इसमें क्योंकि देखिए जो ब्रॉडकास्टर्स हैं, फॉर एग्जांपल इंग्लैंड के जो ब्रॉडकास्टर्स हैं वो भी बहुत एक कहते हैं पेन के थ्रू जा रहे हैं, उन पर भी काफ़ी प्रेशर्स हैं. उनके इन सब इंडस्ट्री में जो भी हमारे ब्रॉडकास्टर्स, स्पोर्ट्स ब्रॉडकास्टर्स खास तौर पर, इन पर बहुत इकोनॉमिक प्रेशर्स होंगे. सो अगर वो जो पहले दे हमें मिलते थे पैसे शायद ना दे पाए, तो इसको हमने ऑल्टरनेटिव बेस से सोचें कि किस तरह हम लोग करें. इसके हम हमारे जो मेजर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, जैसे हमारा पेप्सी के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, वो एक्सपायर हो रहा है 21 में, बस तकरीबन हो 19 साल हो रहा है. सो वो बड़ा बहुत मेजर पार्टनर है हमारे पाकिस्तान क्रिकेट के, वो बड़े सालों से आ रहे हैं एज अ मेजर स्पॉन्सर. सो इन कॉन्ट्रैक्ट्स को रिन्यू करने के लिए हमें भी कुछ सर्टनिटी चाहिए और उन्हें भी चाहिए कि क्रिकेट कब वापस आएगा पाकिस्तान में. तो इसके लिए हमें फ्लेक्सिबिलिटी दिखानी पड़ेगी टू मीट देयर एक्सपेक्टेशंस, हमारे एस्पिरेशंस, इन दोनों को मर्ज करना पड़ेगा. नुकसान तो बहुत होता है, बट वो हमारे थिंकिंग में भी नहीं है. बिकॉज नो यू नो वो तो कहते हैं ना कि पाए इन द स्काई, नहीं है तो नहीं है, वी हैव टू लिव विदाउट देम, वी डोंट नीड टू सर्वाइव. सो इसमें मैं बहुत क्लियर हूँ कि इंडिया के साथ हम खेलें ना खेलें, हमें अपनी प्लानिंग तो उसी बेस पर होगी कि हम उनके खिलाफ नहीं खेल रहे हैं. बिकॉज दो तीन दफ़ा इंडिया ने पहले प्रॉमिस किया, वादा किया कि खेलेंगे, फिर पुल आउट कर देते हैं. सो अनरिलायबल हैं. सो वी कैनॉट रिलाई ऑन क्रिकेट रिज्यूमिंग अगेंस्ट इंडिया एनी वे इन द फॉरसीएबल फ्यूचर. होता है तो ठीक है, बट उनके अगेंस्ट हम खेलते हैं ICC इवेंट्स एंड इवन एशिया कप, ठीक है. हम वी आर इंटरेस्टेड इन क्रिकेट, और उसमें हम पॉलिटिक्स और क्रिकेट को हमने हमेशा अलहदा रखा है अनलाइक इंडिया, और वही करेंगे हम लोग. इन सब पर बात हो रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का शेड्यूल है फॉर एग्जांपल, वो उसमें डिसरप्शन आ गई है. इंग्लैंड श्रीलंका गया था वहां से पुल आउट कर गया, ऑस्ट्रेलिया ने बांग्लादेश आना था वहां से वो पुल आउट कर गए, बांग्लादेश ने पाकिस्तान आना था वो एक टेस्ट और खेलने के लिए, वो नहीं हुआ. हमने इंग्लैंड जाना है एज पार्ट ऑफ द वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप, अब ये नहीं पता कि वो होगा या नहीं होगा. सो ये चैलेंजेस तो हैं, और इसके लिए डिस्कशन जो हो रही है ICC में कि इसके साथ क्या किया जाए, इसको किस तरह आगे ले जाएं, जो हमारी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की व्यू इस पर है कि ये इस पीरियड को स्ट्रेच आउट करना पड़ेगा ICC को. इतने जो टाइम रह गया है, जो लोगों की बायलैटरल कमिटमेंट्स हैं अगर वो देखे जाएं तो ये बहुत मुश्किल है कि जो टाइम फ्रेम ICC ने दिया था उसमें ये सारे मैचेस पूरे हो सके. जहां तक T20 ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है, जो होना है, रिस्क तो वही है कि अगर वहाँ क्रिकेट नहीं हो और वहाँ अगर हालात बेहतर ना हो तो यू नो आप ये सोचिए कि फॉर्चुनेटली थोड़ा टाइम है हमारे पास, और उम्मीद सबकी यही है कि वो बाय देन हो सकेगा. मगर जो हमारी थिंकिंग है, तैयारियां हैं कि अगर नहीं होता तो फिर क्या होगा. ऑब्वियसली इससे बहुत पैसा जनरेट होता है ICC में, जो मेंबर्स को बांटा जाता है, जो प्रॉफिट्स होते हैं वो सारे मेंबर्स को बांटे जाते हैं. तो इसके लिए वो प्लानिंग है कि अगर मेंबर्स को पैसा नहीं मिला तो उन पर क्या असर होगा इसका. उस पर हमारी बोर्ड मीटिंग हुई थी कुछ हफ्ते पहले, तो यही हमने कहा था कि जी हर एक बोर्ड को अपनी रिस्क प्लानिंग खुद करनी चाहिए, पर हमें और ICC को बताएं कि जब उनको अर्ली वार्निंग दें अगर उनको मदद चाहिए. ICC के पास भी क्या कहते हैं, एक बॉटम लिस्ट पेट ऑफ मनी नहीं है,
उनके पास भी एक हद तक वो मदद कर सकेंगे, उससे ज्यादा नहीं कर सकेंगे। सो हमें ये आइडेंटिफाई करना कर रहे हैं जो प्रोसेस हो रहा है कि जो मेंबर्स हैं जिनकी फाइनेंशियल पोजीशन कमजोर है वो अपने पोजीशन को असेस करें और उसकी प्लानिंग करें और आईसीसी को अर्ली वार्निंग दें अगर उनको मदद की जरूरत है कि ओके, और फिर किस तरह और किस हद तक जरूरत है। और ये एक्सरसाइज सिमिलरली हम पीसीबी में अपने लिए खुद कर रहे हैं कि यू नो कि वर्स्ट पॉसिबल इम्पैक्ट क्या हो सकता है इसका। मगर फिर आप ये सोचिए अगर इंग्लैंड में इस साल अगर उनका डोमेस्टिक सीजन कैंसिल हो जाता है, ऑलरेडी मे तक उन्हें पोस्टपोन किया हुआ है, विंबलडन जो एलीट टेनिस इवेंट होता है दुनिया में वो इस साल कैंसिल हो गया। सो कोई सर्टेनिटी नहीं है अभी कि इंग्लैंड में इस साल क्रिकेट होगा और कब होगा कैसे होगा। हमसे पहले वेस्ट इंडीज ने जाना है, वो एक हमारे लिए इंडिकेटर हो जाएगा कि क्या इंग्लैंड में हो भी सकता है या नहीं। मगर इसमें जो असल बात है कि हम लोगों ने सब एज द क्रिकेट कम्युनिटी कह दीजिएगा दुनिया के, हम लोगों ने सब मिलकर इकट्ठा काम करना है क्रिकेट की बेहतरी के लिए, क्रिकेट को प्रोटेक्ट करने के लिए, एक दूसरे को मदद करने के लिए। बिल्कुल नहीं, एब्सोल्युटली आप सही बात कर रहे हैं। देखिए इसमें अगर आप देखें 12 कंट्रीज हैं जो टेस्ट क्रिकेट खेलती हैं, अगर आप इनको देखें इसमें से कोई 3-4 ऐसे हैं जिनकी फाइनेंशियल पोजीशन बहुत कमजोर है और वो हमारे लिए प्रायोरिटी होगी सर्टली आईसीसी की नजरों से अगर मैं देखूं इसको कि उनको प्रोटेक्ट किया जाए, उन्हें मदद की जाए। मगर एक हद आएगी जिससे ज्यादा कोई भी नहीं कर सकेगा, उस वक्त हमें ये देखना पड़ेगा कि जो उन मुल्कों की गवर्नमेंट्स हैं वो स्टेप इन करती हैं, क्रिकेट को सपोर्ट करती हैं या नहीं, वो बहुत जरूरी होगा और उसमें आईसीसी का भी एक मेजर रोल होना पड़ेगा। बट यस, ये कॉमन प्रॉब्लम है अक्रॉस द बोर्ड। इवन कंट्रीज लाइक इंग्लैंड जिनकी फाइनेंशियल पोजीशन हमसे बहुत स्ट्रॉन्ग है, वो भी प्रेशर फील करेंगे क्योंकि वो अपना पैसा रखते नहीं है, वो डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं टू काउंटीज वगैरह को। और क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया का भी यही सिचुएशन है। सो जब तक उनके पास कुछ रिजर्व्स हैं तो ठीक है, एक दो रिजर्व्स खत्म हुए उसके बाद वो फ्यूचर अर्निंग्स के बोरो करके चलाएंगे क्रिकेट। इवेंचुअली उसका भी एक लिमिट होता है किस हद तक उन्हें मदद मिल सकेगी बैंक्स वगैरह से इन टर्म्स ऑफ फैसिलिटी। मगर इसका जो इम्पैक्ट होगा वही होगा कि अगर आपको पता है कि ठीक है इंशाल्लाह आप होप करेंगे कि अगले साल हालात बेहतर हो जाएं तो आज मैं बैंक से पैसा ले लेता हूँ, अगले साल वापस करना पड़ेगा या 2-3 सालों में, तो उसका इम्पैक्ट फ्यूचर क्रिकेट पर भी होगा। तो इसका जो रिपल इफेक्ट होगा वो मैं समझता हूँ कि 2-3 साल के लिए हम फिर सारी दुनिया में इसके वेव्स जाएंगे। नहीं, इसमें हमें अपनी प्रायोरिटीज रीडिफाइन करनी पड़नी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एक बहुत बोर्ड है दुनिया में जो स्टेडियम्स रन करता है। इसका मतलब स्टेडियम रन करना, जो लोग कहते हैं कि इसमें क्या बड़ी बात है, उसका जो इंफ्रास्ट्रक्चर, उसकी मेंटेनेंस, उसको अपग्रेड करना। पाकिस्तान में आपने देखा है कि पिछले कोई 9-10 साल के बाद क्रिकेट वापस आई, इतने सालों के लिए स्टेडियम्स हमारे नेग्लेक्ट हुए थे। कराची और पिंडी में हमने 2-3 अरब रुपए खर्च किए अभी तक, ये हम नहीं कर सकेंगे। तो हमें अपनी प्रायोरिटीज दोबारा देखनी है कि हम लोग कहाँ इन्वेस्ट करें, किस तरह इन्वेस्ट करें। सबसे बड़ा जो हमारा इशू है कि हम लोग क्रिकेटर्स को, प्लेयर्स को, पाकिस्तान प्लेइंग को प्रोटेक्ट करें। इसका मतलब ये होगा कि हम कई चीज़ें जो हमें डिस्कार्ड करनी पड़ेंगी, कुछ प्लान्स हमें बैक बर्नर पर डाल के पीछे करके आगे बढ़ना पड़ेगा जब तक क्लैरिटी नहीं आती। अगर सिंपल तो ये कहना कि कितने पैसे आपके पास, और टेक्निकली तो अगले 2-3 साल में हमें कुछ 4-5 अरब रुपए खर्च करने चाहिए अपने स्टेडियम को ठीक करने के लिए, वो हम नहीं कर सकेंगे।
So अगर वो हम पैसा नहीं खर्चे तो दो तीन साल हम चला सकते हैं क्रिकेट पाकिस्तान में विदाउट टू मच एक्सटर्नल प्रेशर. बट अगर इतने साल ये इसका इम्पैक्ट चलता रहा तो ऑब्वियसली उससे जो उसके इफेक्ट्स हैं और जो उसके कोलैटरल डैमेज कह दीजिएगा वो बहुत ज्यादा होगा. पीसीबी और खासतौर वसीम खान जो हमारे सीईओ हैं वो बड़े क्लोज कांटेक्ट में हैं इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड के चीफ एग्जीक्यूटिव टॉम हैरिसन के साथ. इसमें हम गेस वर्क है कि कब तक होगा. कोई मेडिकली ये नहीं कह सकता कि जी इंग्लैंड विल बी फिट फॉर एंड ओपन फॉर क्रिकेट इन जून और जुलाई. हमें ये भी अगर हमें रिक्वेस्ट आए इंग्लैंड से कि थोड़ा डिले कर दें टूर वो भी हम करने के लिए तैयार होंगे. हमने सपोर्ट करना है क्रिकेट को सिर्फ इंग्लैंड में नहीं और आयरलैंड में भी क्योंकि वो भी एक इमर्जिंग कंट्री है और इनफैक्ट उनको फाइनेंशियल सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत होगी. वो सिर्फ उस वक्त मिलेगी उनको अगर वो ये पाकिस्तान के खिलाफ मैच स्टेज कर सके. सो इसमें काफी अरसे से काम हो रहा है. एक आपस में बड़ी क्लोज कोऑपरेशन हो रही है जो होनी भी चाहिए इन द सर्कमस्टांसेस और हम सबको एक दूसरे की मदद करनी है और वो इंशाल्लाह हम करेंगे जिस हद तक कर सकते हैं इंग्लैंड की भी आयरलैंड की भी नेदरलैंड्स की भी. मगर कंटिजेंसी प्लानिंग व्हाट इफ्स वो उस वक्त आएंगी जब अगर ये हमें पता अगर ये बात महसूस हो जाए या समझ जाए कि इस साल अगर ये टूर्स नहीं हो सकते तो फिर हम हमारी डिस्कशन होगी कि इसको किस तरह रीशेड्यूल किया जाए कि जो हमारी होस्ट कंट्रीज हैं कि उनको सूट करे उनको हेल्प करे. वो वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड कि नहीं हो सके इसमें कोई शक नहीं है बिकॉज वो इट विल बी फूल हार्डी अदरवाइज. बट हमारी पूरी ख्वाहिश जो तैयारी है वो यही है कि वी विल गो अहेड विद द टूर इफ एट ऑल पॉसिबल. जहां तक एम्प्टी स्टेडियम्स के अपने बड़े चैलेंजेस होते हैं टीम ने फिर भी जहाज में बैठ के जाना है वहां. सो एक रिस्क तो वहीं शुरू हो जाता है. दूसरा है कि होटलों में रहना है लोकल ट्रांसपोर्ट लेनी है. तो सिर्फ एम्प्टी स्टेडियम्स इज नॉट द आंसर. इससे इसके साथ जितने लॉजिस्टिकल अरेंजमेंट्स है इसकी वो भी देखनी पड़ेंगी कि किस तरह मैनेजेबल होगा या नहीं. ऑफशोर अगेन डिपेंड्स के कहाँ हो सकता है दुनिया में क्रिकेट वो हमारे कंट्रोल में नहीं है. अगर कंट्रोल में है और अगर हो सके और अगर इंग्लैंड हमसे रिक्वेस्ट करे कि जी आप आके अपने मैचेस उस वक्त खेलें जब हम एक दूसरे मुल्क के साथ भी कुछ और खेल रहे हों तो एक तरफ टेस्ट क्रिकेट चल रही हो एक तरफ उनकी वाइट बॉल जो शॉर्ट फॉर्म क्रिकेट है वो चल रही हो वो चीज हम करेंगे इंशाल्लाह उनके साथ मिल के काम करेंगे. बिकॉज अगर इफ दैट इज द नीड ऑफ द आवर तो वो हम करेंगे. जी बिल्कुल देखिए इंशाल्लाह टूर विल गो ऑन मगर हमें वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड कि डिसरप्शंस होंगी जो प्लान्स बनाए गए थे उनके मुताबिक नहीं हो. इसमें फ्लेक्सिबिलिटी एंड गुडविल ये दोनों चीजें जरूरी हैं. हमने एक दूसरे को सपोर्ट करना है. और इसी तरह आप अनसर्टनिटी की बात करते हैं एशिया कप इज अ बिग चैलेंज. हमें नहीं पता कि अक्टूबर तक सितंबर तक जब ये खेलना है ये हो सकेगा या नहीं. उम्मीद है कि होगा और अगर अगर वहाँ उस वक्त हालात बेहतर हुए तो हम लोग खेलेंगे मगर अगर नहीं हुए तो वो भी एक चैलेंज होगा कि उसके साथ क्या करें अगले साल क्या खेल सकें नहीं खेल सकें नया विंडो. इनफैक्ट मेरे लिए वो बहुत इम्पोर्टेंट है बिकॉज जो एशिया कप से फंडिंग मिलती है एशियन क्रिकेट को डेवलप करने के लिए वो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं. और हम ये करते हैं कि हर एक साल जब एशिया कप होता है तो अगले दो साल के लिए पैसा एलोकेट कर देते हैं कि जो एसोसिएट मेंबर कंट्रीज हैं और काफ़ी हैं नेपाल हुआ मलेशिया हुआ सिंगापुर हुआ इंडोनेशिया हुआ यूएई हुआ सऊदी क्रिकेट हुआ. तो इन सब कंट्रीज में क्रिकेट को सपोर्ट करने के लिए एशिया कप बहुत जरूरी होता है होल्ड करना.
So that will be a challenge. कि अगर वो नहीं हुआ तो हम लोग किस तरह इसको सपोर्ट करेंगे. जहां तक कि कब होगा एशिया कप और कहां होगा वो अभी हमें किसी को नहीं पता. बिकॉज हमें ये नहीं पता कि हालात कैसे होंगे और जब होना है. तो वंस उसमें जब ये क्लैरिटी आती है तो फिर बैठ के बात करेंगे. ये अच्छी बात है कि पिछले साल ACC ने अपनी कुछ कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट्स रिन्यू करने थे वो कर दिए. सो अगर होता है एशिया कप तो वो बहुत जल्दी एक्टिवेट हो सकेगा. मगर कहाँ होगा और कब होगा दिस इज नॉट इन आवर हैंड्स. ये कोई रियली बात करने की है नहीं. बात कर मीटिंग करेंगे तो क्या बात करेंगे कि जी हमें अभी पता नहीं है कब होगा. इसके अलावा और क्या बात हो सकती है. ये इसमें मैंने पढ़ी है रिपोर्ट्स मीडिया में इंडिया से, मगर इस पर कोई बात नहीं हुई. मगर देखिए ये इंडिया पाकिस्तान की बात नहीं है, ये एशियन क्रिकेट की बात है. इसमें कोई 10-12 मुल्क ऐसे हैं जो जिन पर असर होगा इसका अगर नहीं हुआ. सो इन द स्पिरिट ऑफ द गेम हमारे लिए बहुत जरूरी है कि इसको हम होल्ड करें एशियन क्रिकेट को सपोर्ट करने के लिए. देखिए ICC ने सब मुल्कों को लिखा था कि आप हमें बताएं अगर आप इंटरेस्टेड हैं या नहीं. 9 मेजर कंट्रीज इफेक्ट हाँ 9 या 10 मेजर कंट्रीज ने इंडिकेट किया है इंटरेस्ट के वो होस्ट करें ICC इवेंट्स को. पाकिस्तान में जो लास्ट टाइम ICC इवेंट हुआ था वो 1996 में हुआ था. उसके बाद कोई ICC का इवेंट यहाँ नहीं हुआ है. बहुत जरूरी है पाकिस्तान क्रिकेट के लिए और पाकिस्तान के क्रिकेट डेवलपमेंट के लिए कि पाकिस्तान में कुछ ICC के इवेंट्स खेले जाएं. और हम लोगों ने बड़ी सीरियसली अपना इंडिकेशन ऑफ इंटरेस्ट और एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट शो किया है. इसमें हमें फुल सपोर्ट मिलेगी का पाकिस्तान गवर्नमेंट से. जो ICC का डेलीगेशन आया था वो ऑलरेडी फहमीदा मिर्जा साहिबा से मिल के गए हैं, मिनिस्टर ऑफ IPC इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन जो स्पोर्ट से डील करती हैं. और जो उनको इम्प्रेशन मिला है पाकिस्तान का वो बड़ा पॉजिटिव है. ऑन टॉप ऑफ दैट हमने ये डेमोंस्ट्रेट किया है कि हम यहाँ मैचेस होल्ड कर सकते हैं और एट अ लार्ज स्केल. आपने अभी देखा पाकिस्तान सुपर लीग हुआ, इसमें 30 मैचेस विदाउट इंसिडेंट फ्री, वेल रन, लॉजिस्टिकली कोई प्रॉब्लम्स नहीं हुए, चैलेंजेस बहुत थे बट इट वाज मैनेज्ड वेल. सो ये मैसेज बड़ा लाउड एंड क्लियर है. और जो मेन टेलीविजन मार्केट्स हैं दुनिया के, जहाँ से ICC सबसे ज़्यादा पैसा अर्न करता है वो साउथ एशिया है. पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये रीजन है द अरब स्टेट्स. और उस टाइम जोन के लिए पाकिस्तान आइडियली प्लेस्ड है, वी आर इन इट. तो हमारे जो केस होगा ऑफ होस्टिंग इवेंट्स, हम लोगों ने 5-6 इवेंट्स के लिए इंडिकेशन दिए ICC को. फ्रेंकली एक या दो से ज़्यादा नहीं मिलेंगे हमें. मगर हमने ये भी आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग की है कि कुछ ऐसे इवेंट्स हैं जो हम एक और मुल्क के साथ मिलकर कर सकें. मेरी ऑलरेडी बात चल रही है विद एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड कि अगर वो और हम टीम अप कर लें तो चांसेस ऑफ होल्डिंग सम इवेंट्स आर हायर. और अगेन स्पिरिट ऑफ कोऑपरेशन, कई मैचेस हैं जिसमें कई इवेंट्स हैं जिसमें सिर्फ 16 मैचेस हैं, कई ऐसे इवेंट्स हैं जिसमें 30 या 40 मैचेस हैं. सो डिपेंडिंग ऑन द स्केल ऑफ द इवेंट कुछ हम ऐसी चीज़ें हैं जो शेयर कर सकें UAE के साथ. देखिए वो अभी प्रेमेच्योर है, मगर हमने अक्रॉस द बोर्ड यूथ क्रिकेट अंडर 19 टू द हाईएस्ट लेवल टू द वर्ल्ड कप लेवल सब इंडिकेशन दिए कि हमारे पास कैपेबिलिटी है टू होल्ड देम और हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर है टू होल्ड देम और हमारे पास लॉजिस्टिकली कैपेबिलिटी है कि हम ये इवेंट्स होल्ड कर सकेंगे. तो इसमें कोई शक नहीं है कि हम ये कर सकते हैं होल्ड.
मगर इट ऑब्वियसली जो दूसरे मुल्क हैं वो उन्होंने भी बड़ी स्ट्रांगली वो भी बिड करेंगे। अफसोस की बात ये है कि जब ये बिग थ्री का हुआ था आईसीसी में और हम पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और दूसरे इसको रोक नहीं सके, उसमें ये हुआ कि जो मेजर आईसीसी इवेंट्स थे वो इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया ने आपस में बांट दिए और कहीं और नहीं किए। ठीक है, कुछ विमेंस इवेंट दे दिए श्रीलंका को या यूथ इवेंट दे दिए श्रीलंका को या न्यूजीलैंड को, बट जो मेजर इवेंट्स थे वो इन लोगों ने खुद रखे, वो नहीं होगा इंशाल्लाह इस टाइम। होना तो ये था कि अप्रैल में हमें जरा डिटेल प्रपोजल्स भेजने चाहिए थे, मगर बिकॉज ऑफ द सर्कमस्टांसेस अब आईसीसी ने कहा अभी इसको डिले कर देते हैं टू अ डेट टू बी डिटरमाइंड। इसमें भी कोई फैसला नहीं हुआ है कब तक वो एक्सप्रेशंस ऑफ इंटरेस्ट भेजे जाएंगे। इसमें सर एक बार इसमें देखें आईसीसी को काफी अश्योरेंसेस चाहिए होंगी लोगों की मुल्कों की गवर्नमेंट से, फॉर एग्जाम्पल टैक्स एग्जेम्प्शंस, कस्टम्स एग्जेम्प्शंस, जब इक्विपमेंट आता है और वापस जाता है, एंड आईसीसी रियलाइज करती है कि आज गवर्नमेंट्स की तवज्जो किसी और तरफ है। ये जो मेन ऑब्जेक्टिव था कि वापस लाना वो तो बिल्कुल ही अचीव हुआ, जितने मैचेस हो सकते थे सारे पाकिस्तान में हुए। क्राउड अटेंडेंसेस और क्राउड सपोर्ट अनप्रेसिडेंटेड था, यू नो नियरली 90% 85-90% स्टेडियम्स कैपेसिटी में भरे हुए थे, और इसके साथ साथ जो हेल्दी चीज होती है क्रिकेट की के राइवलरीज टीम्स की सपोर्ट टीम्स के लिए वो सामने आ गया बिल्कुल। और पाकिस्तान में जो पिछले 10 साल से कमी थी ऑफ नॉट होल्डिंग मैचेस, जहां हमारे यंगस्टर्स अपने रोल मॉडल्स को अपने हीरोज को नहीं देख सकते थे अपनी आंखों से स्टेडियम्स में ग्राउंड्स में, इंटरनेशनल प्लेयर्स जो बाहर से आते हैं सम वेरी गुड प्लेयर्स उन्हें नहीं देख सकते थे, वो उनको मौका मिला है देखने के लिए। इसका नतीजा क्या होगा कि क्रिकेट का डेवलपमेंट बेहतर होगी, ज्यादा बच्चे खेलने जाएंगे क्रिकेट, इससे क्रिकेट को बहुत फायदा होगा। फाइनेंशियली अनफॉर्चुनेटली इस पर इम्पैक्ट होगा अगर चार मैचेस कंप्लीट नहीं हो सके, बट दैट्स अ स्मॉल प्राइस टू पे कंपेयर टू जो हम अचीव कर चुके हैं। अभी तो सिचुएशन ये है कि हमारी पूरी इंटेंशन है कि ये दोबारा रीशेड्यूल किया जाए मैचेस। हमने दो टुवर्ड्स द एंड ऑफ दिस ईयर नवंबर दिसंबर टाइम में हमने कुछ विंडोज आइडेंटिफाई किए हैं जहां ये हो सकते हैं चार मैचेस और जो रह गए थे, सो फर्स्ट एफर्ट्स तो वही होंगे। अगर वो अचीव नहीं कर सकते तो हम लोग पाकिस्तान बोर्ड फ्रेंचाइजीज के साथ बैठकर एक कंसेंसस अग्री करेगा, एक जॉइंटली अग्री करेंगे कि इसको किस तरह किया जाए, किसको अवॉर्ड किया जाए और कैसे। देखिए ये अनफॉर्चुनेट बात है, हमारी जो लाइव स्ट्रीमिंग राइट्स थी वो एक ऑफशोर कंपनी सिंगापुर बेस्ड कंपनी के पास हैं, उन्होंने इसको सब लाइसेंस कर दिया ऑन टू कंपनी जो बेटिंग बिजनेस में है। जैसे हमें पता चला हमने उनको नोटिस भेजा कि ये आप नहीं कर सकते। अब दो दिन बाद या तीन दिन बाद हमने उनको एक सीज एंड डिजिस्ट नोटिस होता है कि अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम आपके अगेंस्ट कानूनी कदम लेंगे, और उसके साथ जो हमारे राइट्स होल्डर्स थे जिनने हमसे ये राइट्स लिए थे उनके साथ हमने बड़ी स्ट्रॉन्ग पोजिशन ली है कि ये आप नहीं कर सकते थे, ये लिंक्ड है टू अ बेटिंग कंपनी, ये हमारे इजाजत के बगैर नहीं कर सकते थे, और उस पर उनसे अभी तक हमारी बात चल रही है। और अगर हमें जो फिक्र है कि वो पाकिस्तान की रेपुटेशन सिर्फ क्रिकेट की नहीं बट मुल्क की बात है, ये पाकिस्तान में बेटिंग इलीगल है, बैंड है, और हमारे सब कॉन्ट्रैक्ट्स में हम कभी ये लिखा जाता है कि आप बेटिंग के लिए ये फुटेज इस्तेमाल नहीं कर सकते, ये हमारी बायलैटरल कॉन्ट्रैक्ट्स में है। जो हमारे
और ये जो हमारे सब लाइसेंसीज थे PSL के लिए, इसमें उन्हें हमसे आके इजाजत लेनी थी बिफोर दे कुड सेल ऑन, वो उन्हें नहीं ली, तो वो अपने बीच में है अपने कॉन्ट्रैक्ट के, और इसको हमने एकदम जैसे हमें पता चला हमने रुका दिया, और इस यू नो बाकी स्पेकुलेशन है। जैसे हमें पता चला, मैं ये नहीं कहूंगा कि हाफिज है या नहीं, मगर जैसे हमें पता चला, फर्स्ट टाइम हमें हमारी नॉलेज में आया, हमने विद इन डेज उनको एक नोटिस भेज दिया, उसके बाद हमने स्ट्रॉन्गर नोटिस भेजा, उसके बाद हमने ये इंश्योर किया कि ये रुक जाए और बंद हो जाए एंड दोबारा नहीं दिखाया जाए, तो वो हमने जितनी जल्दी कर सकते थे रिएक्ट वो किया। ये बिल्कुल उनसे बिल्कुल रابطہ है, जो हमारे राइट होल्डर्स थे वो एक्सेप्ट करते हैं कि ये उनको नहीं करना चाहिए था, मगर और वो अपोलोजाइज भी उस हद तक करने के लिए तैयार हैं, मगर हम ये देख रहे हैं कि इससे और क्या कोलैटरल डैमेज हुआ है पाकिस्तान क्रिकेट को, तो हमने अपनी पोजीशन रिजर्व की भी है इस पर। देखिए 4 सितंबर 2018 में मैंने कहा था, मेरा पहला दिन था एज चेयरमैन ऑफ आईसीसी अब पीसीबी, के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को हम एक प्रोफेशनल क्रिकेट बोर्ड बनाएंगे रन बाय प्रोफेशनल्स, और ये वो प्रोसेस चल रहा है। देयर बीन पीपल हु कंट्रीब्यूटेड ह्यूजली टू पाकिस्तान क्रिकेट जो बड़े सालों से हैं, बट वी नीड फ्रेश ब्लड न्यू आइडियाज, वर्ल्ड चेंज हो चुकी है, जो हमारा फोकस तो मेरा फोकस है टू बिल्ड अ यंग डायनामिक प्रोफेशनल टीम जो इस क्रिकेट बोर्ड को अगले 10 साल के लिए चला सके, और फ्रेश आइडियाज फ्रेश ब्लड के साथ फ्रेश थॉट प्रोसेसेस आते हैं। दुनिया बदल गई है, 10 साल पहले किसी ने ये नहीं सोचा था कि जो आज टेक्नोलॉजी की वजह से दुनिया बदली है, डिजिटलाइजेशन से क्या फर्क पड़ा है, जिस तरह प्लेयर्स की ट्रेनिंग होती है, जिस तरह प्लेयर्स की फिटनेसेस होती हैं, यू नो सारी दुनिया चेंज हो रही है, और स्पोर्ट और क्रिकेट खास तौर पर एक बहुत प्रोफेशनल स्पोर्ट बन चुका है, इट नीड्स द बेस्ट मैनेजमेंट स्किल्स उसको सपोर्ट करने के लिए। सो चेंजेस तब्दीलियां हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं है, मगर कोई इसमें विंडिक्टिवली नहीं हुई है, इसमें जो भी चेंजेस किए गए हैं वो इस वजह से किए गए हैं कि बोर्ड का इसमें क्या लॉन्ग टर्म फायदा है। पहले तो मैं आपको ये कह दूं कि मुदस्सर ने हमें खुद बता दिया था कोई 1 साल पहले कि वो अगले ये जैसे उनका अगला कॉन्ट्रैक्ट खत्म होता है वो उसके बाद नहीं रुकेंगे, ये कोई अनएक्सपेक्टेड बात नहीं थी। हारून ने बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन की हैं और मैं उनका ये एक्नॉलेज करना चाहता हूँ पब्लिकली कि उन बड़े वैल्यूबल मेम्बर ऑफ द टीम रहे हैं डोमेस्टिक क्रिकेट पर खासतौर, और मैं मुझे पूरी उम्मीद है कि जो उनका एक्सपीरियंस है जो उनने कंट्रीब्यूट किया वो जाया नहीं जाएगा, और उनके स्किल्स और नॉलेज भी जाया नहीं जाएगी, उनको हम हमेशा इस्तेमाल कर सकेंगे। मगर हमें फ्रेश ब्लड लाने की जरूरत है, हमें जरूर यह देखना है कि हम अपने डोमेस्टिक क्रिकेट को तो ऑलरेडी हम रिवैम्प कर रहे हैं, जो हमारी अकेडमीज हैं इसको भी हमने बड़े क्रिटिकली देखा है कि हमारे पास एक नेशनल क्रिकेट एकेडमी है और कराची में एक सेंटर ऑफ एक्सलेंस है, हमने 6 सेंटर्स ऑफ एक्सलेंस बनाने हैं पाकिस्तान में टू बिगिन विद, कि हर एक हमारा जो क्रिकेट सूबा है उसमें एक सेंटर ऑफ एक्सलेंस हो कि वहां से क्रिकेट डेवलपमेंट ग्रास रूट डेवलपमेंट वगैरह जो होगी वो वहां से होगी। सो इसको हमने डेफिनेटली हम रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं, और ये किस तरह आपस में फिट इन करते हैं इनका बहुत जरूरी है कि ये अलाइंड हो, बिल्कुल ऑब्जेक्टिव्स अलाइंड हो, हमारी जो कोचिंग मैनुअल्स वगैरह हैं वो आउट ऑफ डेट हैं, उनको हमने अपडेट करना है, जो हमारे कोचेस हैं उनकी री ट्रेनिंग करनी है हमने, इसमें कोई शक नहीं है, मगर उसके लिए हमें जो स्किल सेट्स की जरूरत है वो कुछ मुख्तलिफ हैं जो आज हमारे पास हैं उनसे। अनफॉर्चुनेटली
جو آج کل کا صورت حال ہے اس کی وجہ سے رجسٹریشن پروسیس سلو ڈاؤن ہو چکا ہے. ہم لوگ ہماری ساری رجسٹریشن درخواست تیار ہیں, کچھ ہم نے سبمٹ بھی کر دی ہیں رجسٹرارس کو, مگر ابھی تک ہمیں اس سے کچھ ان سے فیڈ بیک نہیں ملا ہے اس پر کلیئرلی. تو وہ جب تک نہیں ہوتا تو ہم ایسوسیشنز لیگلی نہیں بن سکتی. اس کو ہم لوگ ابھی سینٹرلی مینج کر رہے ہیں پی سی بی سے, مگر جیسے یہ سیٹ اپ ہوتی ہیں ان کی انٹریم کمیٹیز اناؤنس ہو جائیں گی, جو مجھے امید ہے کہ ود این ایئر وہ لوکل الیکشنز کرا کر جو لوکل اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو انوالو کریں گی. ایونچولی اس میں میں بہت کلیئر ہوں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو جو ہمارا ڈومیسٹک کرکٹ ہے اکراس دا کنٹری, وہاں ان کی انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے, اوور سائٹ ہونا چاہیے کہ ہمارے رولس ریگولیشنس ٹرانسپیرنسی ایتھیکل بہیویئر وہ ہونے چاہیے اس کا کنٹرول. بٹ کس طرح کرکٹ چلانی ہے, کس طرح صوبے میں کرکٹ ڈیولپ کرنی ہے, کس طرح اس کو آگے لے کے جانا ہے, وہ لوکل اسٹیک ہولڈرز بھی کر سکیں گے. اور مجھے مگر میں چاہتا ہوں کہ اس میں بھی نئے لوگ آئیں, فریش آئیڈیاز آئیں. مجھے بہت لوگ اپروچ کرتے ہیں کہ جی ہم لوگ ہم کرنا چاہتے ہیں پاکستان کرکٹ کی مدد, ہم اپنے صوبے میں اپنے شہر میں انوالو ہونا چاہتے ہیں, مگر آج وہاں ایسے لوگ بیٹھے ہیں کہ ہم آنا نہیں چاہتے. تو وہ ہم نے ماحول چینج کرنا ہے. یہ آبویسلی جیسے رجسٹرار آف جو ہمارے ہیں سوسائٹیز وغیرہ کے جو یہ پیپر ورکس دیکھتے ہیں, جیسے وہ ان کو رجسٹر کریں گے, مجھے امید ہے کہ ود ان اباؤٹ 2-3 weeks آفٹر دیٹ یہ ڈومیسٹک اسٹرکچر شروع ہو جائے گا کام کرنا, انٹرم کمیٹیز بن جائیں گی, پھر اس کے بعد وہ اس کی اونرشپ لیں گے ٹوٹلی کرکٹ چلانے کی. انہیں کوچز اپوائنٹ کرنے پڑیں گے, انہیں سلیکٹرز اپوائنٹ کرنے پڑیں گے, انہیں ہر ایک جو صوبے میں شہر ہیں, ایوریج کوئی 16 شہر ہیں پر پروونس یہ پروونشل سیٹ اپ میں, تو ان کی بھی کمیٹیز بننی پڑیں گی. شارٹ ٹرم میں وہ بھی انٹرم کمیٹیز ہوں گی, اس کے نیچے کلبس ہیں, کلبس کی اسکروٹنیز کرنی پڑیں گی. وہ آلریڈی میں نے کہہ دیا کہ ہمیں شروع کر دینی چاہیے, اور اس کے بعد یہ جو کلبس ہیں یہ الیکٹ کریں گے سٹی کے سارے ممبرس کو جو سٹی شہروں میں کرکٹ چلائیں گے, تو وہ ٹوٹلی الیکٹڈ ہوں گے. تو اس میں جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جی اس میں جو لوکل ریپرزینٹیشن ہے وہ نہیں ہوگی, کلب کرکٹ میں سٹی کرکٹ میں ٹوٹلی ہوگی, اور جو لوکل اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کا بڑا اسٹرانگ پریزنس ہوگی کرکٹ ایسوسی ایشن میں. 6 میں سے 3 نمائندے ان کے پی سی بی کے بورڈ پہ بھی بیٹھیں گے, تو ان کی وائس اوپر تک ہوگی بالکل. جی بالکل ہو رہا ہے. اس کے ساتھ جو لوجسٹیکل پلاننگ کے ٹیم موومنٹس, ہوٹل بکنگس, ٹریول بکنگس, اس میں سب میں انسرٹنٹی ہے. آج آپ کی انٹر پاکستان ٹریول پر پابندی آئی ہوئی ہے, کچھ ریسٹرکٹیڈ ہے, ہوٹلس نہیں چالو, سو انسرٹنٹیز بہت ہیں. بٹ جیسے میں نے کہا کہ جیسے حالات بہتر ہوتے ہیں اس سے ہم جلد سے جلد شروع کریں گے. دیکھیے فرسٹ آف آل کرپشن کرکٹ میں از اونلی ون تھنگ پالیسی, وچ از اے زیرو ٹالرنس پالیسی, اس میں کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی. جو رولز ریگولیشنز ہیں وہ ہم آئی سی سی کی گائیڈ لائنز بالکل فالو کرتے ہیں, وہ ساری دنیا میں کر رہے ہیں, صرف پاکستان نہیں کر رہا. مگر جہاں ہم لوگ لیکنگ ہیں, جو کافی ملکوں نے کر دیا ہے کہ میچ فکسنگ ایک کرمنل افینس کیا گیا ہے اور ان کے قانون میں لکھا گیا ہے. موسٹ ریسنٹلی نیوزی لینڈ نے کیا تھا اور آسٹریلیا نے, اس کے بعد سری لنکا نے کیا ہے. اور یہ میں نے شروع میں بات کی تھی گورنمنٹ سے کہ یہ ہمیں کرنا چاہیے, اینڈ انشاءاللہ اس کو ہم لوگ آگے پروگرس کریں گے ضرور. بیچ میں کچھ ہم رک گئے تھے کیونکہ ہم یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ سری لنکا کس طرح کر رہا ہے, تو وہ انہوں نے کوئی 2-3 مہینے پہلے اس کو اپنے لا میں کر لیا ہے, ان کی پارلیمنٹ نے اپروو کر دیا ہے, تو اب اس کو دیکھتے ہوئے اس کو میں دوبارہ لے جاؤں گا گورنمنٹ کے پاس کہ اس کو بڑھایا, اس کو ہمارے قانون میں شامل کیا جائے. مگر دیکھیں ابھی پرابلم بھی ہوتا ہے کہ
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पास कोई लीगल अथॉरिटी नहीं होती है मैच फिक्सिंग होता है कि विटनेसेस बुलाएं, बैंक अकाउंट्स को इंस्पेक्ट कर सकें, मनी ट्रेल्स फॉलो कर सकें। ये हमारे पास अख्तियारात नहीं है, हमारे पास पावर्स नहीं है ये करने के लिए। ये चीजें करने के लिए अगर लॉ में लिखा जाए कि ये इलीगल क्रिमिनल एक्टिविटी है तो फिर वो एजेंसीज टेक ओवर कर सकती हैं और उनको करना पड़ेगा। फिर इसमें मैं किसी इंडिविजुअल बात नहीं करूंगा, मगर एक दफा जो हमारे रेगुलेशंस हैं वो बड़े क्लियर हैं कि अगर कोई प्लेयर खिलाड़ी कन्विक्ट होता है, पनिश होता है, तो जिस टाइम तक वो था उस वो क्रिकेट के करीब नहीं आ सकता। अगर उसके बाद वो वापस आना चाहे, उसकी काफ़ी रीट्रेनिंग इंडक्शंस होती हैं, लेक्चर्स ऑन एंटी करप्शन होती हैं, जिसको खुद जाके देनी पड़ती हैं लोगों को, कि वो भी इम्पैक्ट अपना जो एक्सपीरियंस है उसका वो बता सके लोगों को कि उससे उसको क्या नुकसान हुआ करप्ट प्रैक्टिसेस की वजह से। इसमें कुछ फायदे भी हैं कि जो एक बार ये क्राइम कर चुका है वो जब खुद बात करता है कि देखें मैंने अपनी जिंदगी तबाह कर दी ये कर, तो उसमें भी कोई फायदा है। सारी कि जो हमारे यंगस्टर्स हैं उनको भी समझ आए कि ये इसमें कोई करप्ट प्रैक्टिस से कोई फायदा नहीं हो सकता किसी को। एक दफा अपनी सजा पूरी कर ले तो उसको मौका जरूर दिया जाता है कि वो वापस आके खेल सके, मगर अपने परफॉर्मेंस के बेसिस पर, फिटनेस लेवल्स के बेसिस पर, और उस पर जैसे आपने पहले कहा मैं बात नहीं करता।